बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, मैं शेफ़ कामरान और आप देख रहे हैं शेफ़ कामरान फूड सीक्रेट यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज हम आपको सिखाएंगे सादा सैंडविच बनाने की असल रेसिपी। बेकरी स्टाइल में किस तरीके से ये सैंडविच बनाए जाते हैं, होटल स्टाइल में किस तरीके से ये सैंडविच बनाए जाते हैं, आज इसको असल रेसिपी आपको सिखाएंगे। तो दोस्तों, सैंडविच की रेसिपी के से पहले मेरी गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें। तो दोस्तों, सैंडविच बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है और ये कैसे बनेंगे, तो आइए शुरू करते हैं सैंडविच बनाना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके लिए हमें चाहिए मलाई क्रीम, एक ब्रेड, बोनलेस, ब्लैक पेपर मिर्च, वाइट पेपर मिर्च, चिकन पाउडर, नमक और मायोनीज। तो आइए शुरू करते हैं सैंडविच बनाने के लिए। सैंडविच कैसे बनेगा तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हम 200 ग्राम बोनलेस लेंगे, उसमें ऐड करेंगे 1.5 गिलास पानी और उसको बॉयल होने के लिए रख देंगे। और बॉयल हो चुकी है हमारी चिकन। ये देखें, ये चिकन हमने जो ली है वो बोनलेस लेनी है आपने, उस हड्डी के बगैर हो वो चिकन। अब वो हमारी बॉयल हो चुकी है। अब उसके हम रेशेस बना लेंगे। रेशेस आप हाथ से भी बना सकते हैं। इसको थोड़ा सा मस लेंगे हाथों की मदद से तो इसके रेशे बन जाएंगे। ये देखिए, जैसे ये रेशे बन गए हैं इसके। अब इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून ब्लैक पेपर, 1 टीस्पून चिकन पाउडर, 1 टीस्पून वाइट पेपर मिर्च और हाफ टी स्पून नमक। तो इसको अच्छे तरीके से मिक्सिंग कर लेंगे हम। रेशेस इसके हाथों की मदद से अच्छे बनते हैं। आप हाथों की मदद से इसको रेशा बना लें अच्छे तरीके से। बिल्कुल आसान रेसिपी है ये, 10 मिनट के अंदर आप सैंडविच घर पे तैयार कर सकते हैं और बच्चों को बड़े पसंद आते हैं। आप बच्चों के स्कूल के लंच में भी इनको दे सकते हैं, सुबह ब्रेकफास्ट के लिए भी बना सकते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे 50 ग्राम मलाई क्रीम। मलाई क्रीम बिल्कुल बासानी बाज़ार से मिल जाती है, आप किसी भी कंपनी की यूज़ कर सकते हैं। मायोनीज़ है, किसी भी अच्छी कंपनी का यूज़ कर सकते हैं। हम कमर्शियल तरीके से यही कमर्शियल तरीके से सैंडविच बनाते हैं तो यही मायोनीज़ यूज़ करते हैं। अब इसके अंदर ऐड किया है हमने 100 ग्राम मायोनीज़ और अच्छे तरीके से मिक्सिंग कर लेंगे। चम्मच की मदद से अच्छे तरीके से मिक्सिंग कर लेंगे। मायोनीज़ अगर आपका कम रहे तो आप थोड़ा और इस्तेमाल कर सकते हैं। ये नहीं है कि 100 ग्राम बोला है तो 100 ग्राम ही डालें मायोनीज। 100 ग्राम अगर आपको थोड़ी सख्त लग रहा है तो आप थोड़ा सा और ऐड कर लें इसमें। वैसे 100 ग्राम डालेंगे तो आपका मिक्सचर इसी टाइप का बनेगा। ये मिक्सचर हमारा हो चुका है रेडी। बिल्कुल ये सादा सैंडविच है, ये आप घर में बना सकते हैं बिल्कुल आसानी से। क्विक रेसिपी है ये और बड़े प्यारे, बड़े टेस्टी, खाने में बड़े मज़ेदार होते हैं ये। अब हम ले लेंगे ब्रेड। ब्रेड ले लेंगे। ब्रेड आप किसी भी कंपनी की यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा साइज़ बड़ा रखें तो अच्छा है। आप छुरी की मदद से इसके ऊपर अच्छे तरीके से इसको पेस्ट कर दें। अब डबल कर लेंगे सैंडविच को हम। अब बनाते हैं बाकी के सैंडविच हम। इसको अच्छे से पेस्ट कर लेंगे। ये रेसिपी आप घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको, आपके बच्चों को और बड़ों को बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। और रेसिपी के बारे में अगर कोई भी मालूमात चाहिए हो तो व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। दोस्तों, हम कमर्शियल तरीके से सैंडविचेस बनाते हैं, इसलिए हमें साइडों की कटिंग करनी पड़ती है। अगर आप घर में बना रहे हैं तो आपको कटिंग की कोई ज़रूरत नहीं है, आप ना कटिंग करें साइडों से।
ये सैंडविच हो गए हमारे रेडी। अब इसको रैपिंग पेपर में भी पैक करके दिखा देंगे आपको कि ये रैपिंग पेपर में पैक करके किस तरह मार्केट्स में, बेकरीज में, रेस्टोरेंट में सर्व किया जाता है, बाहर सेल किया जाता है। ये देखें, इसी तरीके से बिल्कुल पैकिंग हो रही होती है, रैपिंग पेपर में पैक हो रहा होता है। ये देखें, ये पैकिंग हो गई, ये देखें बिल्कुल इसी तरीके से पैकिंग की जाती है इनकी। अगर आप घर में यूज़ कर रहे हैं तो पैकिंग ना करें, पैकिंग की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। हमें तो कमर्शियल यूज़ में लेने होते हैं, इसलिए हम इसकी पैकिंग करके रख रहे हैं। दोस्तों, जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें। अपना और अपने वालदैन